प्यारे दोस्तों, अगर किसी को नमूनिया हो जाए और साथ सख्त किस्म की खांसी हो तो ऐसी सूरत में ये 4 होम्योपैथिक अद्वियात जिसमें एकोनाइट 30 ताकत में, ब्रायूनिया 30 ताकत में, फास्फोरस 30 ताकत में और एंटम टार्ट यानी एंटीमोनियम टार्ट 30 ताकत में, इसके 2-2, 3-3 कतरे मिक्स करके हर 1 घंटे के बाद वक्फे से 2, 3, 4 दिन मुसलसल दिए जाएं तो अल्लाह के हुक्म से शिफा हो जाती है।